दोस्तों, मैं आज आपको सिनारेस्ट सिरप के बारे में बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, ये सिरप किस कंडीशन में यूज किया जाता है, इसका बेनिफिट क्या है, उसका यूजेस कैसे है, इसका प्राइस कितना आता है, ये सिरप किस कंपनी का है, उसी के बारे में मैं आपको इस वीडियो में फुल डिटेल्स रिव्यू दूंगा। दोस्तों सिनारेस्ट सिरप पीडियाट्रिक यूज ओनली है। दोस्तों ये सिरप छोटे बच्चे के लिए मतलब चाइल्ड के लिए है दोस्तों, एडल्ट यूजेस नहीं है। दोस्तों ये सिरप 1 से 4 साल के बच्चे के लिए दोस्तों यूज़ किया जाता है। दोस्तों ये किस कंडीशन में यूज किया जाता है उसी के बारे में मैं आगे वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों पहले उसका कंटेंट्स देख लीजिए। दोस्तों पैरासीटामोल IP 125 mg है, फिनोल्फेरामाइन हाइड्रोक्लोराइड IP 5 mg है, क्लोरोफेनामाइड मेटाल्ट IP 1 mg है, सोडियम साइट्रेट IP 60 mg है। दोस्तों ये था सिनारेस्ट सिरप का कंटेंट्स। दोस्तों ये एक बोतल में 75 ml आता है, 75 ml आता है। देखिए दोस्तों ये सेंट्रो फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी का है। दोस्तों बहुत अच्छा कंपनी का है। दोस्तों सिनारेस्ट बहुत पुराना ब्रांड है। दोस्तों ये एक बोतल में 75 ml आता है। दोस्तों उसका प्राइस देख लेते हैं कितना रहता है। दोस्तों इसका प्राइस देखिए दोस्तों, 75 ml को 121 रुपया पड़ता है, 121 रुपया 70 पैसा पड़ता है। दोस्तों तो ये था उसका कंटेंट्स और कितना ml रहता है और कितना प्राइस बता दिया मैंने आपको। आइए जानते हैं ये सिर्फ किस कंडीशन में यूज़ किया जाता है। दोस्तों 1 से 4 साल के बच्चे के लिए ये सिर्फ यूज़ किया जाता है। दोस्तों ये सिर्फ किस कंडीशन में यूज़ किया जाता है, मतलब आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया है, बहुत ज़्यादा जुकाम हो गया और खांसी हो रहा है, गला बैठ गया है, खांसी की वजह से ठीक से सांस नहीं ले पाती, सर्दी की वजह से बहुत ज़्यादा खांसी होता है, ड्राई कफ हो रहा है, नाजल कंजेक्शन हो रहा है, नाक बंद हो जा रहा है, नाक से पानी आ रहा है, आँखों से पानी बह रहा है, सर्दी की वजह से उसके सीने में मतलब बच्चे के सीने में कब्ज जम गया है, बहुत ज़्यादा सर्दी हो गया है, इस कंडीशन में वो ठीक से सांस नहीं ले पाती है। इस कंडीशन में भी ये सिरप आप यूज़ कर सकते हैं। आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा फीवर हो गया है, मतलब बुखार हो गया है, बुखार के कंडीशन में भी सिनारेस्ट सिरप आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों बहुत ज़्यादा तेज बुखार है, इस कंडीशन में भी सिनारेस्ट सिरप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये सिरप बहुत ज़्यादा बच्चे के लिए, खास तौर के लिए सर्दी या फीवर या नाजल कंजेक्शन इस कंडीशन में यूज़ किया जाता है दोस्तों बच्चे के लिए। दोस्तों ये सिरप यूज़ कैसे करना है। दोस्तों 1 से 4 साल बच्चे के लिए दोस्तों यूज़ कैसे करना है। दोस्तों 5 ml दिन में 3 बार। दोस्तों 5 ml दिन में 3 बार देना है दोस्तों बच्चे को। इसी ढक्कन से, ये ढक्कन 10 ml का है दोस्तों, इसमें आधा ढक्कन मतलब इसका हाफ देना है। दोस्तों देखिए दोस्तों इसका आधा में मतलब आधा ढक्कन। देखिए दोस्तों यहाँ पे 5 ml लिखा है, इतना देना है मतलब 5 ml देना है। यहाँ पे साफ साफ लिखा है 10 ml, 5 ml और 2.5 ml लिखा है। दोस्तों इसमें 5 ml देना है दोस्तों दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर और शाम को खाना खाने के बाद देना है दोस्तों बच्चे को 5 ml दिन में 3 बार। दोस्तों सिनारेस्ट सिरप आप जिस भी दुकान से लेंगे बच्चे के एज या वेट बता कर के लेना है। दोस्तों डॉक्टर को पूछ लेना है उसका डोजेस कितना है, उसका कितना ml देना है, डॉक्टर के पूछ के देंगे तो अच्छा रहेगा। दोस्तों आप किसी भी मेडिकल शॉप पे लेंगे तो उसका डोजेस दे नहीं कर पाएंगे, बच्चे के एज कितना है, वेट कितना है, वो कितने साल का है, इसीलिए डॉक्टर को पूछ के उसका डोजेस लेके जाएंगे तो अच्छा रहेगा। दोस्तों एक शेड्यूल ड्रग है, कृपया डॉक्टर के सलाह के बाद यूज करेंगे तो अच्छा रहेगा। दोस्तों ये था सिनारेस्ट सिरप के बारे में जानकारी। दोस्तों